हेलो एवरीवन, सबसे पहले मैं वत्सल फाउंडेशन का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने इस खूबसूरत महफिल को सजाया और हम सबको इकट्ठा किया। तो मेरा ये फर्स्ट टाइम ओपन माइक है, अगर कुछ थोड़ा नर्वस हैं अगर हो जाए तो देख लीजिएगा। सबसे पहले मैं एक शेर अर्ज करना चाहूँगा, जो फ्रेंड जोन कौन कौन हुआ है यहाँ पर, कोई हुआ है अपनी मोहब्बत से फ्रेंड जोन? खैर मैं तो हुआ हूँ फिलहाल, खैर मैं तो हुआ हूँ। चलो एक आदमी है बिरादरी का तो दो लाइन उन्हीं के ऊपर, जब मोहब्बत ही नहीं तो हक क्या जता रहे हो, जब मोहब्बत ही नहीं तो हक क्या जता रहे हो, दोस्त कहकर खामखा अपना बना रहे हो। बहुत शुक्रिया। और एक शेर और अर्ज करना चाहूँगा, जो नज़रअंदाज कर दोगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, जो नज़रअंदाज कर दोगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, कौन सा मेरे रास्ते में तेरा घर पड़ता है, जो नज़रअंदाज कर दोगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, कौन सा मेरे रास्ते में तेरा घर पड़ता है, और अपने जज्बातों को काबू करना सीख लिया हमने, अपने जज्बातों को काबू करना सीख लिया हमने, अब जो कोई कहे इश्क है तुमसे दिल पागल हंस पड़ता है। बहुत शुक्रिया। और एक शेर और अर्ज करना चाहूँगा भाइयों, कि चाहने वालों की चाहत खत्म हो गई है, चाहने वालों की चाहत खत्म हो गई है, जमाने से मोहब्बत कहाँ गुम हो गई है, चाहने वालों की चाहत खत्म हो गई है, जमाने से मोहब्बत कहाँ गुम हो गई है, पहले मिलते थे तो पूछते थे हाल मेरा, पहले मिलते थे तो पूछते थे हाल मेरा, अब तो हाल ये है कि बोल चाल सब बंद हो गई है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और एक शेर और अर्ज है, कि वो मुझसे मुख्तलिफ नहीं मेरे खिलाफ है, वो मुझसे मुख्तलिफ नहीं मेरे खिलाफ है, वो मेरा अपना ही है जो आज मुझसे नाराज़ है, वो मुझसे मुख्तलिफ नहीं मेरे खिलाफ है, वो मेरा अपना ही है जो आज मुझसे नाराज़ है, और मेरी बेबसी का सबब ना पूछो, मेरी बेबसी का सबब ना पूछो, वादा हमने ही किया था हर बात में तेरे साथ हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और एक शेर और अर्ज, जो लखनऊ के लोग हैं उनको थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगा, कि तू हज़रतगंज सी महंगी है मैं नखास जैसा सस्ता हूँ, तू हज़रतगंज सी महंगी है मैं नखास जैसा सस्ता हूँ, चुनिंदा होंगे तेरे चाहने वाले, तू हज़रतगंज सी महंगी है मैं नखास जैसा सस्ता हूँ, चुनिंदा होंगे तेरे चाहने वाले, मैं तो हर दिल में बसता हूँ। तू रीबॉक के बैग जैसी है, तू रीबॉक के बैग जैसी है मैं कोई सस्ते कपड़े का बस्ता हूँ, तू रीबॉक के बैग जैसी है मैं कोई सस्ते कपड़े का बस्ता हूँ, तू कत्ल करके भी परेशान है, तू कत्ल करके भी परेशान है, मैं मकतूल होके भी हंसता हूँ। बहुत शुक्रिया भाई। और दो लाइन की एक शेर और है, ज़रा गौर फरमाएं, तुमसे अभी नहीं इत्मीनान से बात होगी, तुमसे अभी नहीं इत्मीनान से बात होगी, बहुत सताया है हमें तुमसे तो हश्र के मैदान में बात होगी। बहुत शुक्रिया। दो लाइन और अर्ज़ है, ज़रा गौर फरमा लें भाई, कि अभी और ऊपर अभी और नीचे जाना है, अभी और ऊपर अभी और नीचे जाना है,
मौत की तलाश में जीते जाना है। बहुत शुक्रिया भाई। और दो लाइन का एक शेर है और गौर फरमा ले भाई ज़रा कि सॉरी थोड़ा मिस कॉन्सेप्ट हो गया। मुझको याद नहीं कि वो मुझको कब याद करता है, मुझको याद नहीं कि वो मुझको कब याद करता है, वो शातिर है या है नादान, मेरे सामने गूंगों से बात करता है। बहुत शुक्रिया भाई। और एक मेरा सबसे पहला शेर जो मैंने किसी के लिए लिखा था, उसको तो शायद पसंद आया नहीं, कुछ काम बना नहीं, आप लोग को शायद अच्छा लग जाए भाई। सुन ले सबसे पहला शेर जो मैंने लिखा था। हाँ दुर्भाग्य ही कहेंगे भाई कि करीब आओ इतना कि तेरी आँखों में उतर जाऊँ, करीब आओ इतना कि तेरी आँखों में उतर जाऊँ, तेरी आँखों में उतर के खुद को भूल जाऊँ। करीब आओ इतना कि तेरी आँखों में उतर जाऊँ, तेरी आँखों में उतर के खुद को भूल जाऊँ, याद रहे तो सिर्फ इतना कि सिर्फ तुझको चाहूँ, तेरे साथ जीऊँ वरना मर जाऊँ। बहुत शुक्रिया भाई, आप लोग ने बहुत अच्छा सुना। और एक कुछ और याद आ रहा है, एक थोड़ा सा और सुना देते हैं भाई कि अकेले रहना खामोश रहना अब रोज़ की बात है, अकेले रहना खामोश रहना अब रोज़ की बात है, बालकनी में बैठना काला आसमान देखना अब रोज़ की बात है, अकेले रहना खामोश रहना अब रोज़ की बात है, बालकनी में बैठना काला आसमान देखना अब रोज़ की बात है, पहले तो इतना तन्हा न था वजूद मेरा, पहले तो इतना तन्हा न था वजूद मेरा कि खुद को खुद में ढूंढना अब रोज़ की बात है, कि खुद को खुद में ढूंढना अब रोज़ की बात है, और तमन्ना थी कि करूं खुद की ख्वाहिशें पूरी, तमन्ना थी करूं खुद की ख्वाहिशें पूरी, अब हर एक एक ख्वाहिश को रोज़ भूलना अब रोज़ की बात है। बहुत शुक्रिया भाई, बहुत अच्छा सुना आप लोगों ने, बहुत बहुत शुक्रिया भाई।